वेलकम बैक फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल राजवेद में। 5 साल पहले हमने एक छोटी सी कोशिश की थी rajved.in डाल के। आज हमारी वेबसाइट पे 48,000 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट्स हैं। अब हमारी नई कोशिश है कि हम आपको इन सब प्रोडक्ट्स की जानकारी प्रोवाइड कर पाएँ, क्योंकि आयुर्वेद में प्रोडक्ट तो ढेर सारे हैं पर उनकी जानकारी कहीं मिल नहीं पाती। इसीलिए आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक और नया और यूनिक प्रोडक्ट, UNJHA कंपनी का कफेश्वरी सिरप। जैसे कि आप देख सकते हैं, वसाका एवं मुलेthi से समृद्ध नो ड्राउजी फार्मूला है। नो ड्राउजीनेस मतलब नींद नहीं आती इसको लेने के बाद। तो चलिए हम आपको इसका दाम भी बता दें। ये 100 ml की बोतल है जिसकी कीमत है मात्र ₹70। बहुत ही इकोनॉमिकल प्रोडक्ट है। आज 70 रुपये में तो सादे कफ सिरप भी नहीं आते, और ये तो पूरा भरा हुआ है आयुर्वेदिक हर्बल प्रोडक्ट से। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, UNJHA फार्मेसी गुजरात का ये प्रोडक्ट है। तो चलिए हम आपको इसके कंटेंट्स भी बता दें। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ईच 10 ml कंटेंट्स vasaka, kanthkari, mulethi, somlata, pushkarmul, talispatra, kakadasingi, bharangi, kulinjan, pipper, tulsipatra, baheda, javkhar, पुदीना, फूल। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि कफ और इसमें बहुत ज़्यादा काम आती है। तो जिस किसी को कफ की पुरानी शिकायत हो या ज़्यादा तकलीफ पा रहा हो, वो एक बार इस सिरप को ज़रूर ट्राई करें। इसको आप खरीद सकते हैं rajved.in से। इसी तरह से नए नए प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा राजवेद, और शेयर कीजिएगा ताकि किसी आपके ज़रूरतमंद के ये काम आ सके। धन्यवाद।